तो मुझे लोअर बैक में प्रॉब्लम है लास्ट 4 मंथ से। अच्छा। और जब बॉलिंग के टाइम ज़्यादा पेन होता है। हाँ, 3-4 डॉक्टर दिखाए, फिजियोथेरेपी करवाई, कोई काम नहीं है। अभी ये ट्रीटमेंट के बाद जो ऑस्टियोपैथी, कायरोप्रैक्टिक और ये ड्राई नीडलिंग हुआ, उसके बाद क्या फील कर रहे हो अभी? बहुत ज़्यादा बेटर। वो जो बॉलिंग करने के टाइम जो तुम्हारा खींच पकड़ता था, नहीं कर पाता था, अभी वो हो रहा है? कर पा रहे हो? एकदम नहीं हो रहा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर पी एस नियोगी, ऑस्टियोपैथी का कायरोप्रैक्टिक स्पेशलिस्ट। कायरोप्रैक्टिक सोल्यूशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग के साथ एक जो आई हुई है वो एक यंग प्लेयर है। वो क्रिकेट खेलती है, हुगली डिस्ट्रिक्ट को रिप्रेजेंट करती है अंडर 19 क्रिकेट में। तो रूबी यादव आई हुई है। क्या प्रॉब्लम है उनसे थोड़ा पूछते हैं। रूबी, क्या प्रॉब्लम है, थोड़ा आपको बताओ डिटेल्स। सर, मुझे लोअर बैक में प्रॉब्लम है लास्ट 4 मंथ से। अच्छा। और जब बॉलिंग के टाइम ज़्यादा पेन होता है। अच्छा, वो मतलब खेलने गए तभी ये इंजरी हुआ? हाँ। तो अभी अभी क्या प्रैक्टिस बंद है? हाँ, लास्ट 4 मंथ से बंद है। अच्छा, तो क्या अभी क्या अप्रोच कर रहे हो बंगाल खेलने के लिए? अंडर 19 बंगाल के लिए हाँ। ट्राई कर रहे हो? हाँ। तो इसके लिए अभी प्रैक्टिस बंद हुआ है? हाँ। कोई डॉक्टर दिखाया इसके लिए? हाँ, 3-4 डॉक्टर दिखाए, फिजियोथेरेपी करवाई, कोई काम नहीं है। अच्छा। और कितना दिन से हो रहा है ये? लगभग 4 मंथ से। 4 मंथ्स हो गया। तो जैसे हम लोग देख रहे हैं 4 महीने से रूबी का थोड़ा एक इंजरी हुआ है लोअर बैक में, तो पेन है काफ़ी। 3-4 डॉक्टर भी दिखाए हुए हैं, फिजियोथेरेपी किया हुआ है, पर ठीक नहीं हुआ है। तो फिर यहाँ का पता कैसे चला? मुझे ये गूगल से पता चला। गूगल से पता चला। फिर गूगल सर्च करने के बाद यहाँ का पता चला है रूबी को। फिर आए हुए हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि उसको अंडर 19 बंगाल भी खेलना है। अभी अच्छा सीजन इसी टाइप का चल रहा है क्रिकेट का, और उसका क्रिकेट अभी बंद हो गया। तो हम लोग चाहेंगे ज़रूर कि जितना जल्दी से जल्दी उसका ट्रीटमेंट करके उसको जल्दी से हम लोग फील्ड पे देखें। साथ में रहिए, एसेस करके देखिए कि प्रॉब्लम थोड़ा एसआई जॉइंट के नीचे है, और कुछ ग्लूटियस मैक्सिमस के फाइबर्स स्ट्रेन है, कुछ पैरास्पाइनल मसल में स्ट्रेन है। इधर इलियोलम्बर लिगामेंट में भी थोड़ा स्ट्रेन है। इधर कुछ है राइट साइड में, बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। जो भी इंजरी है लेफ्ट साइड में है। हम लोग जो L4, L5, L5S1 लेवल में थोड़ा कायरोप्रैक्टिक का एडजस्ट करेंगे। एकदम ढीला रखो, बॉडी टाइट मत करो। लंबा सांस, रिलैक्स, छोड़ दो मुंह से। एक बार फिर से लंबा सांस, छोड़ दो। गुड। टेक डीप ब्रीथ। डीप ब्रीथ लो, सांस मुंह से छोड़ दो। ब्यूटीफुल, बहुत अच्छा एडजस्ट हुआ। फिर से देखते हैं, छोड़ दो। एक्सेलेंट। अभी हम लोग जिस जगह में प्रॉब्लम है, थोड़ा लिगामेंट्स का, कुछ मसल का, हम लोग पहले पॉइंट कर लिए हैं, मार्क कर लिए। उसी जगह में हम लोग ड्राई नीडलिंग करेंगे। बेटा मूवमेंट नहीं करना, हाँ आराम से। जो जहाँ पे भी प्लेसमेंट है हाथ वहीं पे रखो। इस पे भी रख सकते हो, नीचे भी रख सकते हो, जैसे है उसी में रखना है, ठीक है? ओके। लगने से कीप ब्रीदिंग, सांस लेते रहना है, पर मूवमेंट नहीं करना है। हाँ, बस बस। कीप ब्रीदिंग, सांस लेते रहो, अंदर जाता है। बस हो गया, हो गया बेटा। बस इसी में स्ट्रेन है, थोड़ा लगेगा, चला जाएगा सब कुछ।
सांस लेते रहो, सांस लेते रहो, सांस लेते रहो। बस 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 बस, काफ़ी डीप है तुम्हारा जो स्ट्रेन है। बस बेटा, बस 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 बस, हो गया हो गया हो गया, डन। और सिर्फ एक साइड में होगा, एक 75। एक साइड में ग्लूटियस मीडियस का भी है, उसमें थोड़ा सा बड़ा नीडल लगता है। उसमें बस सांस लेते रहो बेटा। बस हो गया हो गया हो गया, डन ऑलमोस्ट। सब जगह में हम लोग पहले से मार्क करके रखे थे, उसी सब जगह में हम लोग ड्राई नीडलिंग किया। हम लोग 15 से 20 मिनट्स बाद इसको निकाल लेंगे, फिर देखेंगे अभी रूबी कैसे रहता है। तो जैसे आप लोग ट्रीटमेंट देखे, रूबी का हम लोग ट्रीटमेंट किया, उसका जो प्रॉब्लम था एकदम डीप सैक्रम का नीचे कुछ मसल का स्ट्रेन था। हम लोग उसमें ड्राई नीडलिंग किया। उसका जो L4 L5 S1 लेवल में भी थोड़ा डिस्क का इशू था, उसको हम लोग एडजस्ट किया कायरोप्रैक्टिक। और ये सेशन कुछ 6-7 सेशन उसका चला है। उसके बाद ट्रीटमेंट के बाद अभी रूबी कैसा है आइए देखते हैं। रूबी, ये ट्रीटमेंट के बाद जो ऑस्टियोपैथी कायरोप्रैक्टिक और ये ड्राई नीडलिंग हुआ, उसके बाद क्या फील कर रहे हो अभी? बहुत ज़्यादा बेटर। बहुत ज़्यादा बेटर लग रहा है। और प्रैक्टिस कर पा रहे हो धीरे धीरे? हाँ, प्रैक्टिस कर। जो बॉलिंग करने के टाइम जो तुम्हारा खींच पकड़ता था, नहीं कर पाता था, अभी वो हो रहा है, कर पा रहे हो? एकदम नहीं हो रहा है। अभी नहीं हो रहा है, अभी कर पा रहे हो, तो फील्ड में फिर पहुंच गया। अभी धीरे धीरे प्रैक्टिस में धीरे धीरे रिहैब करना है, फिर प्रैक्टिस भी करना शुरू करना है। थैंक यू रूबी, थैंक यू। ठीक, तो जैसे देख रहे हैं हम लोग का ये ट्रीटमेंट के बाद अभी रूबी काफ़ी ठीक है, फील्ड में प्रैक्टिस में भी उतर रहा है, वो प्रैक्टिस कर रहा है, फिर से बॉलिंग भी कर पा रहा है, उस पर प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो हम लोग आशा करते हैं कि धीरे धीरे रिहैब के कारण रिहैब चलेगा थोड़ा, और साथ में जिम भी ऐड करेगा, तो फिर वो फिर से अपना जो नॉर्मल डिलीवरी है उससे बॉलिंग कर सकता है, फिर क्रिकेट खेल सकता है। तो कायरोप्रैक्टिक ऑस्टियोपैथी ने तो रूबी के लिए सचमुच कमाल कर दिया। अगर आप लोग चाहते हैं, आप लोग का फ्रेंड्स एंड फैमिली में किसी का भी कोई भी ऐसे मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम है, मस्कुलोस्केलेटल प्रॉब्लम मतलब आपका बोन का प्रॉब्लम हो सकता है, जॉइंट का, लिगामेंट का, काफ़ी सारा ये जो सॉफ्ट टिश्यू होता है, इनका अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो ज़रूर ऑस्टियोपैथी और कायरोप्रैक्टिक ट्राई कीजिए। ये इससे आप निराश नहीं होंगे। विदाउट मेडिसिन, विदाउट सर्जरी ट्रीटमेंट होता है और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड होता है और इंस्टेंट रिस्पॉन्ड होता है विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट। तो अगर आप लोग का ज़रूरत होता है तो स्क्रीन में नंबर दिया हुआ है, आप ज़रूर उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए आप लोग अच्छा रहिए। टेक केयर, थैंक यू।